तो आज हम करेंगे BST ब्लेडस्टॉर्म के गन की अनबॉक्सिंग। तो देखते हैं क्या क्या आता है और कैसा पावर है इसका, इंफॉर्मेशन है इसकी। तक क्या है यहाँ पे, तो हमें कुछ गन का ऐसा इंटरफेस देखने को मिलता है। ये मैगजीन है, ये इसके अंदर गोली है, 5 बुलेट्स है, 5 बुलेट्स चिपकने वाली और 5 इसको खोल लेते हैं। नहीं चिपको, इसको ऐसे लोड कर लेते, लोड कर लिया इसको आपके सामने चलाते हैं। ये खाली थे इसलिए ऐसी आवाज़ आई। अभी आपको पूरा इंटरफेस देखने को मिलेगा। तब तक हम गन को कर लेते हैं लोडेड। मैं बोलता गन की गोली लोड करने के बाद। तो गाइस मैंने 5 बुलेट्स को कर लिया है लोड और 5 लोड है, आप देख सकते हो। तो आपको मैं बताता हूँ इसको चला के। तो गाइस अभी मैं फायर करूँगा, सामने बुलेट तो रेडी रहना। तो आप देख सकते हो ये कैसा चिपका है वो। ये तीसरी बुलेट मार रहा हूँ। तो गाइस आपने देख लिया कैसे ये चलती है। तो गाइस अब इसका सेकंड पार्ट आएगा डॉक्टर सेट का और मेकअप सेट का, तो मेरी बहन बनाएगी। तो बाय बाय, सी यू। अरे भैया ये क्या लाए हो? ये है मेकअप सेट, ये है डॉक्टर सेट। डॉक्टर के लिए बाय बाय।